आज ये मोटी अपने बंटा को, ये चंपा अपने लंबू को और ये चमेली अपने बॉक्सर को गाड़ी गिफ्ट करने वाली है। जहाँ सबसे पहले चमेली इस बॉक्सर को कार की चाबी देती है और जब चमेली बॉक्सर को कार के पास ले जाती है जिससे बॉक्सर तो बहुत खुश होता है, तभी ये लंबू को भी चंपा कार की चाबी देती है जिससे लंबू तो चंपा के गले लग जाता है और जब कार के पास जाता है जिससे तो लंबू तो चंपा से बहुत ही ज्यादा खुश होता है। तभी ये मोटी अपने बंटा को कार की चाबी देती है और जब ये दोनों कार देखने जाते हैं तभी बंटा रास्ते में से बॉक्सर को और इस लंबू को साथ लेकर जाता है और जब बंटा कार देखता जिससे तो बंटा की हवा निकल जाती है जिसे जानने से पहले। अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो ये बॉक्सर को एक कार मिलती है और इस लंबू को भी एक कार मिलती है, लेकिन जब बंटा की बारी आती है जिसे तो ये छोटी कार मिलती है और बंटा का पोपट हो जाता है।